दोस्तों नमस्कार। आज हमारे पर आहूजा का SS 250 DP मॉडल एम्पलीफायर रिपेयर होने के लिए आया है। आइए देखते हैं इसमें फॉल्ट किस प्रकार है। यहाँ पे पावर ऑन करते हैं, सप्लाई लगा लिया है। ये देखिए दोस्तों, इसमें DP का लाइट तो जल रहा है, लेकिन इधर का कोई भी ना पावर ऑन का भी LED नहीं जल रहा है, ना ही ओवरलोड दिखा रहा है और ना इधर बॉक्स का सिग्नल वाला दिखा रहा है, ड्राइवर यूनिट बॉक्स वाला। तो आइए इसको देखते हैं इसमें क्या फॉल्ट निकलता है। इसको मैं ओपन कर लेता हूं दोस्तों, फिर दिखाता हूं आपको। ये देखिए दोस्तों, ओपन कर लिया। अब आइए देखते हैं इसको। सबसे पहले इसका वोल्टेज टेस्ट करेंगे दोस्तों। ये अपना ये मीटर रखिए, मीटर रखते हैं, मीटर को रखते हैं 200 की रेंज पे। मैं अकेला हूँ दोस्तों, इसलिए थोड़ा वीडियो बनाने में दिक्कत हो रहा है। ये ग्राउंड कर लेता हूँ और देखते हैं दोस्तों वोल्टेज टेस्ट करके। सबसे पहले इस ओवरलोड पे चेक करते हैं वोल्टेज को, यहाँ तक आ रहा है कि नहीं। सॉरी दोस्तों, 1000 पे हो गया है, इसको 200 पे करेंगे। ये देख सकते हैं दोस्तों। अब इसका ओवरलोड पे चेक करते हैं सप्लाई। दोस्तों शायद मेरा ग्राउंड सही से नहीं लग रहा है, इसको सही से लगाते हैं। अब देखते हैं। सॉरी दोस्तों, पावर ही ऑन नहीं किया हूँ तो कहाँ से आएगा। ये देखिए दोस्तों, पावर ऑन कर लिया। दोस्तों जल्दबाजी में ऐसे मिस्टेक होता है। ये देखिए दोस्तों, सप्लाई चेक करते हैं यहाँ पर। वोल्टेज ड्रॉप पोजीशन में जा रहा है दोस्तों। ये ऐसे क्यों हो रहा है? एम्पलीफायर तो ऑन है, लेकिन ये वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है। देखिए दोस्तों, फिर से बढ़ गया। ऐसा ही क्यों हो रहा है, इसको देखेंगे। सीरीज लैंप भी ग्लो नहीं कर रहा है। तो चलिए दोस्तों, और बेसिक वोल्टेज चेक कर लेते हैं इसका। एक बार ड्राइवर बोर्ड पे चेक करते हैं दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पास प्रीसेट के पास चेक करना है। ये देखिए दोस्तों, ये वाला प्रीसेट है, आपको दिख पा रहा होगा। यहाँ पर जो प्रीसेट है, इस पे चेक करते हैं वोल्टेज। 8 वोल्टेज दिखा रहा है दोस्तों। यहाँ पर भी वोल्टेज में तो दिक्कत हो रहा है। एक बार ग्राउंड पर चेक करता हूँ दोस्तों, ग्राउंड सही से लगा है कि नहीं। दूसरा जगह लगाता हूँ ग्राउंड को। सॉरी दोस्तों, यहाँ पर तो आ ही नहीं रहा है। यहाँ लगा के देखते हैं। ठीक है दोस्तों, ग्राउंड प्रॉपर नहीं लगा था। ये देखिए यहाँ पास आ रहा है, लेकिन वोल्टेज ड्रॉप की प्रॉब्लम है यहाँ पर। ये देखिए, कभी घट रहा है, कभी बढ़ रहा है। तो यहाँ तक तो सही है दोस्तों, प्रीसेट तक आ रहा है सप्लाई। ये देखिए, वोल्टेज घट रहा है, बढ़ रहा है। तो देखते हैं इसको, मीटर करते हैं साइड। अब खोलते
चलते हैं इस ड्राइवर बोर्ड को। ड्राइवर बोर्ड खोल लेता हूँ दोस्तों, फिर दिखाता हूँ आपको। ये देखिए दोस्तों, ड्राइवर बोर्ड खोल लिया है। सबसे पहले इसमें देखेंगे, सॉरी दोस्तों ब्लर हो जा रहा है वीडियो। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे प्रिंट जला हुआ नज़र आ रहा है मेरे को, आपको भी दिख रहा होगा वीडियो में। ये देखिए दोस्तों, प्रिंट जल गया है। प्रिंट जलने का कारण ये है दोस्तों, इस ड्राइवर बोर्ड में जो ड्राइवर ट्रांजिस्टर लगा है, ये 2 ठो, ये भी शॉर्ट हो सकता है। और यहाँ पर 2 डायोड लगा रहता है 4007 का, वो भी शॉर्ट हो सकता है दोस्तों। तो पलट के देखते हैं इधर। ये देखिए दोस्तों, इसमें तो डायोड ही फट गया है दोस्तों। यहाँ पर ये डायोड फटा हुआ है, ये देखिए, ये फट के दूसरा साइड चला गया है। तो आइए दोस्तों, इसको लगाते हैं, फिर देखते हैं। इसको लगा लेते हैं दोस्तों, फिर दिखाते हैं आपको। ये देखिए दोस्तों, ये रहा इसका डायोड। ब्लर हो जा रहा है दोस्तों, नहीं दिख पा रहा है। पूरा ब्लर हो जा रहा है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, ब्लर हो जा रहा है, नहीं दिख पा रहा है। इसके नंबर मैं देख के बता दे रहा हूँ। ये है आपका 4002 है दोस्तों। दिख नहीं पा रहा है, नहीं तो दिखा देता आपको। 1 मिनट यहाँ रख के देखता हूँ। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पास तो आ रहा है। ये 4002 का है डायोड। 1 मिनट, इसका लेग को सीधा कर लेता हूँ, फिर दिखेगा। ये देखिए दोस्तों, फिर से ब्लर हो जा रहा है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, 1N 4002 का है। ये परेशान कर रहा है दोस्तों, मोबाइल ब्लर हो जा रहा है, कैमरे में सही से आ नहीं पा रहा है। रात का समय है दोस्तों, इसलिए हो रहा है क्या, ये तो मेरे को नहीं मालूम। मोबाइल भी पुराना है दोस्तों, इसकी वजह से भी हो सकता है। तो ये देखिए दोस्तों, मैं इसके जगह पर ले लिया हूँ दूसरा डायोड। ये देखिए, इसका नंबर आपको शायद शो हो कर जाए, तो शो नहीं कर पा रहा है दोस्तों। हो जाएगा, हो जाएगा। ये है दोस्तों 207 नंबर का डायोड, देख सकते हैं। ये FR 207 नंबर का डायोड है, देखिए। तो इसको लगाएंगे दोस्तों इसके जगह पर। ये देखिए, इसको मैं टेस्ट करके भी दिखा देता हूँ आपको। देखता हूँ कोशिश करके, अगर हो पाए तो। एक हाथ में रखा हूँ दोस्तों मोबाइल, और दूसरे हाथ से टेस्ट कर रहा हूँ। ये देखिए साथियों, ये देखिए दोस्तों, फुल शॉटिंग में है ये देखिए। ये देखिए, फुल शॉटिंग में है ये डायोड।
तो चलिए उसके जगह पर इसको लगाते हैं, फिर दिखाते हैं आपको। दोस्तों इसमें और ख़राबी निकला है। ये देखिए इसका ड्राइवर ट्रांजिस्टर ख़राब हो गया है 3055, तो इसको भी नया डालेंगे। इसको रखते हैं यहाँ पर, ये देख सकते हैं यहाँ पास आपको दिख पा रहा होगा। ये देखिए दोस्तों मैंने निकाल लिया है। तो एक ख़राब है तो हम दोनों को चेंज करेंगे, तो मैं निकाल लिया हूँ नया पीस। ये देखिए रेड कोम का ओरिजिनल है 3055, इसको लगाएंगे दोस्तों। ये देखिए दोस्तों ओरिजिनल है, ब्लर हो जा रहा है दोस्तों। इसके लिए मैं क्या करूं बताइएगा आप लोग। ये देखिए दोस्तों ये दोनों ट्रांजिस्टर को न्यू लगा लिए, इसको इस सफाई भी कर लिए। ये देखिए यहाँ पर दोनों ट्रांजिस्टर को नया लगा दिए, डायोड दोनों नया लग गया। अब इसको पावर देके ऑन करते हैं दोस्तों। यहाँ तक सेपरेटिंग लगा लेते हैं थोड़ा सा, यहाँ से पावर देते हैं। सीरीज में ही लगाना है दोस्तों। सबसे पहले इधर देखते हैं, पावर ऑन करते हैं। ये देखिए दोस्तों अभी भी ये लाइट ग्लो नहीं कर रहा है। ये क्यों नहीं कर रहा है इसको देखेंगे। हाँ दोस्तों ये तो ग्लो किया है, ये नहीं कर रहा है, ये वाला ग्लो नहीं कर रहा है, बट ये वाला ग्लो किया है। ये देख सकते हैं, ये पहले ग्लो नहीं हो रहा था। ये देखिए यहाँ तक तो आ गया। अब एक बार सिग्नल देके देखा जाए। खोल लेते हैं हाफ में, हाफ से 1 पे टेस्ट करेंगे। ये देखिए दोस्तों अभी भी इसमें कुछ परेशानी है, इसको खोज लेता हूँ मैं। ये देखिए दोस्तों लीड लगा ली, इसका पावर लाइट हो सकता है ख़राब हो गया। देखिए सिग्नल आ रहा है दोस्तों, ये देखिए सिग्नल दे रहे हैं जैसे टच कर रहे हैं। ये देखिए दोस्तों सिग्नल उठ रहा है पूरा। ये देखिए दोस्तों रेड लाइट तक जा रहा है। सीरीज भी हल्का सा लाल हो रहा है दोस्तों। थोड़ा और बढ़ाएंगे। ये देखिए लोड ले रहा है। ये देखिए दोस्तों अभी सीरीज में है। ये देखिए तो दोस्तों ये ओके तो हो गया है। एक बार आपको वोल्टेज टेस्ट करके दिखा देते हैं। मीटर को करते हैं 200 की रेंज पे, और यहाँ पास देखते हैं कलेक्टर सप्लाई देखते हैं दोस्तों। ये देखिए दोस्तों कलेक्टर का सप्लाई 30 वोल्ट फिक्स है। ड्राइव वोल्ट चेक करते हैं दोस्तों। ये देखिए ये है ड्राइव वोल्ट देखिए दोस्तों 0.4 है, तो ओके है दोस्तों। इधर का ड्राइव देखते हैं। ये देखिए दोस्तों इधर का भी है, सेम है 4545 के आसपास। 20 के रेंज में कर लेते हैं इसको और स्पष्ट हो जाएगा। ये देखिए 0.495 के आसपास है। दोनों साइड सेम है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों तो एम तो ओके हो गया दोस्तों। मेरे पास मोबाइल एक ही है, इसकी वजह से मैं आपको टेस्ट करके नहीं दिखा पा रहा हूँ। तो इसी तरह वीडियो देखने के लिए दोस्तों आपको धन्यवाद है, और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।